स्कूल के जस्ट सामने वाली रोड है, वहाँ से अभी सी जुगनू नहीं है, पता नहीं कैसे की ग्रास होपर्स होते हैं शायद, उनकी आवाज़ आ रही है भाई, कितनी ज़्यादा आ रही है। गर्मियों में आती है ना, खेतों में आती है ऐसी आवाज़ बताएंगे। वेलकम बैक हो गया दोस्तों, एक नए दिन नए ब्लॉग नई कहानी के साथ। तो आज के ब्लॉग की शुरुआत है बड़ी ही प्यारी, देख सकते हो धूप आ रखी है एकदम कड़क कड़क भाई, गर्मी तो वही एक नंबर हो रखी है। और ऊपर से क्या रहते हैं, अभी जो मौसम विभाग है उन्होंने भी बता रखा कि इस बार और ज़्यादा गर्मी होने वाली है। मैंने ओ माई गॉड, वो तो बहुत ही अच्छी बात है कि हम जा रहे हैं अपने गाँव। वैसे वहाँ और हालांकि और ज़्यादा गर्मी हो जाएगी, नॉर्थ वाला एरिया ठहरा, दिल्ली के ज़्यादा दूर है नहीं, कोई बात नहीं, देखते ही गाँव जाके कितनी गर्मी लगेगी। फिलहाल अभी हम लोग क्या करेंगे, सुबह सुबह सबसे बेस्ट कह रहा हूँ, सबसे मेन इंपॉर्टेंट काम अपना ब्लॉग एडिट करेंगे, उसको सुबह सुबह लगा देंगे अपलोड पे। उसके बाद हम लग जाएंगे किस पे, पढ़ाई पे, क्योंकि कल है एग्ज़ाम दोस्तों। तो ज़्यादा टाइम इधर उधर ना करते हुए, लैपटॉप निकालते हुए, एडिटिंग करते हुए इस ब्लॉग को अब कंटिन्यू करेंगे थोड़ी देर के बाद। तो गाइस आज साफ़ सफाई मम्मी कर रही है, कल मैंने की थी, आज मम्मी कर रही है। क्या है? आज सफाई तुम कर रही हो? अरे तूने बड़ा कर दिया ना इसको पूरा। मैंने तो करना होता, तुमने क्या सफाई करते हो? अरे कोई नहीं गाइस, पर हम कर रहे तैयारी का। ये बोलो तो तुम्हें पता नहीं क्या करते हो सब। वो क्या, वो जहाँ जिस पे तुमने बाल्टी रखी वो किया साफ, पंखा साफ किया है, कोने कोने साफ पता किए, नहीं कोने कोने कौन से कोने। और फिर अलमारी के नीचे वाला हिस्सा साफ किया है। ये चीज़ मैंने बोलनी होती है, वो तो आप लोगों को कब से बोल रही हूँ कि सही से रख, सुनता नहीं। बड़ा बदमाश बच्चा है। क्यों गाइस, हम अभी आज बिजी है, कल पेपर है तो आज पढ़ाई करने गाइस, पढ़ाई है नहीं जा। आज स्पेशल मेन्यू क्या बनाओगी रात को? तो दोस्तों शाम के बज चुके हैं कितने, 6:30, और मैं आ चुका हूँ कॉलोनी में वॉक करने। आज थोड़ा सा यार हल्का सा ना, एक सेकंड, क्लाउडी सा वेदर है, पता नहीं क्यों, बादल बादल आ रखे हल्के हल्के। 2 मिनट में बोला बारिश हो जाएगी करके, बट नहीं, ऐसा नहीं लग रहा मौसम देख के फ़िलहाल तो। पता नहीं, मम्मी और कोमल तो पहले आ गए थे यार वॉक करने, मैं अकेला पीछे छूट गया था। लेट्स सी, अगर रास्ते में मुलाकात होती है तो इसे मुश्किल है, लेट्स सी। गाइस अभी मैं वॉक करते करते इधर तक आया था, स्कूल के जस्ट सामने वाली रोड है, वहाँ से अभी सी जुगनू नहीं है, पता नहीं कैसे की ग्रास होपर्स होते हैं शायद, उनकी आवाज़ आ रही है भाई, कितनी ज़्यादा आ रही है। गर्मियों में आती है ना, खेतों में आती है ऐसी आवाज़ बताएंगे। गाइस कॉलोनी में वॉक करते करते वापस से मुझे कुछ मेहमान मिल चुके हैं, तो आइए चले आपको उन मेहमानों से रूबरू कराता हूँ मैं। देख सकते हो पहला मेहमान है, इसका नाम क्या रखे, कोमल। ठीक है गाइस, ये कोमल है। अरे गुस्सा हो गई क्या? देखो कोमल की दोस्त उसके आगे खड़ी है। अरे तुम यहाँ बीच में क्या कर रहे हो रे? अरे ये तो वैसे बहुत डरपोक है, गजब। और भी होंगे यार, 2 तो इधर है, आवाज़ तो आ रही है। अच्छा ये रहा तीसरा, इसको क्या बनाऊँ? इसको बना देता हूँ पीयूष। ये पीयूष छोटा है क्योंकि सबसे, वो मोटू कोमल, उसके आगे वो कोमल की दोस्त। बढ़िया एकदम परफेक्ट हो गया, गजब। ये कोमल फिलहाल बज रहे हैं रात के 10 और हम लग गए किसमें, लगे पड़े मतलब, देख सकते हो यार कल के पेपर की तैयारी में दोस्तों। दोपहर से सुबह से लगे पड़े थे इसमें, और अभी भी इसी में है यार। बस जल्द से तैसे ये लास्ट हफ्ता है, इस हफ्ते में एग्ज़ाम ख़त्म हो जाएंगे, हफ्ता ख़त्म होंगे, मतलब ये हफ्ता ख़त्म होते होते एग्ज़ाम भी ख़त्म हो जाएंगे। उसके बाद हम लोग सीधा, और ये नहीं मतलब फिर ट्रेन से जा रहे हैं, एरोप्लेन से नहीं, ट्रेन से निकल जाएंगे अपने गाँव को। फिलहाल ज़्यादा ब्लॉग को ना खींचते हुए पढ़ाई करने बैठता हूँ, और आज थोड़ा जल्दी सोचूंगी, कल कॉलेज भी जाना है ना यार। तो मिलता है आपसे नेक्स्ट ब्लॉग, नेक्स्ट दिन, नेक्स्ट पेपर, नेक्स्ट कहानी के साथ। टिल देन बाय बाय, पीस आउट।